एक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारुफ करवा दें। मेरा नाम आफ्ताब इस्लाम, आपसे एक सवाल पूछना है हमने। अब हमें ये बता दें कि डेस्कटॉप किसे कहा जाता है? होम स्क्रीन को डेस्कटॉप कहा जाता है। कंप्यूटर की होम स्क्रीन को डेस्कटॉप कहा जाता है। ठीक है बेटा, टॉप रो का टेस्ट है। यस जी, स्टार्ट कर दें फिर आप। शाबाश। यस जी, शाबाश। यस जी आफ्ताब, आपका स्कोर है 49। इस हिसाब से ये 50 से तो कम रह गया है। 50 से ऊपर है स्पीड आपकी। अच्छा, शॉर्ट पे लिखें एक दफ़ा फिर से। शॉर्ट वीडियो आप ओपन कर लें, छोटा सा टेस्ट होगा ये बिल्कुल। अभी देखते हैं कि आप इसमें कोई गलती करते हैं कि नहीं। यस जी, फटाफट ये ख़त्म हो जाना है। इससे हमें पता चल जाएगा कि वाकई आफ्ताब इस्लाम सच कह रहा है 50 से ऊपर। यस जी, शाबाश। बिल्कुल छोटी सी तहरीर है। हाँ जी, यस जी, शाबाश शाबाश। 53। ठीक है जी बेटा, वेरी गुड। आपकी 53 ही लिखी जाएगी। इस हिसाब से आपको 25 में से पूरे 25 नंबर दिए जा रहे हैं। शाबाश बेटा, थैंक यू।